उसके लिए देखिए क्या क्या चाहिए। एक पेन चाहिए, एक स्पॉन्ज चाहिए और एक कैंची चाहिए। ये सारे इंग्रेडिएंट हैं और चलिए आप बनाते हैं। अब देखिए बनाना सिखाते हैं। कुछ नहीं करना, ये एक स्पॉन्ज है और इस पर हम लोग एक डायमंड शेप का डायग्राम ड्रा करेंगे। तो चलिए डायग्राम ड्रा करते हैं। ये देखिए मैंने डायग्राम ड्रा कर लिया। अब इसको सीधे से काटना है। तो देखिए मैं काटती हूँ। मैंने एक साइड से काट लिया है। मैंने दूसरे साइड से काट लिया है। ठीक है, देखिए मैंने इधर से भी काट लिया और इधर से भी काट लिया। बीच में थोड़ा सा है, मैं उसे काटती हूँ। तो ये देखिए मैंने ऐसे काट दिया है। इसे थोड़ा कटिंग कर देना है साइड साइड से। ऐसे आपको काट लेना है और साइज में कर लेना है। जितनी भी तो काट के बराबर कर लेना है जो भी ऊपर में है। बस देखिए ये हो गया और ये हमारा ब्यूटी ब्लेंडर बन गया। ठीक है, आप जानते हैं कि मार्केट में ब्यूटी ब्लेंडर बहुत ही महंगा आता है, लाइक 250, 200, 500। तो ये एक अफोर्डेबल
होममेड ब्यूटी ब्लेंडर है और इसे आप बहुत अच्छे से वाटर में डीप करके और यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा मैंने यूज़ किया है, इसलिए मैंने आपको ये बना के दिखाया है। तो आप भी इसे यूज बनाएं घर में और यूज करें और उसके बाद मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें माय चैनल को, ताकि मैं और ऐसी वीडियो बनाऊं। मोटिवेट कीजिए मुझे और थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो for my next video. Till then, bye bye. Wait for my next video. Till then, bye bye. Thank you.